like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't, that's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. Inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that पार्ट 1 में हमने यहीं से अपना सफ़र मुनक़ता किया था, तो शुरू करते हैं। इस पुरसुकून जगह के बाद हमने अपना सफ़र शुरू किया। सब कुछ खैरियत से चल रहा था। 1.5 घंटा सफ़र करने के बाद हम रानीपुर पहुंच गए। और इस होटल में रुककर खाना ऑर्डर किया। होटल वालों ने फैमिली के लिए गार्डन ऑफ़र किया। इस गार्डन में बच्चों की ईद हो गई। अज़लान के थ्रिल चेक करें, वो भी जवां मर्दी के साथ। एंड अगेन और जब तक खाना नहीं आया ये मेरे जवां मर्द रुके नहीं, लगे रहे। अज़लान के एक्सीडेंट और फिर डूबी हुई आंखें और फूले हुए होंठ, सो क्यूट। खाने के बाद शाम हो गई थी। हमने अपना सफ़र जारी रखा। अब मोटरवे हमसे करीब था, मगर हम ज़्यादा तेज़ नहीं जा सकते और मौसम कराची से बेहतर हो चुका था। दिन ढल चुका है और शाम अपना बसेरा कर रही है। मोटरवे का सफ़र शुरू हो चुका है। इस दफ़ा मोटरवे हमें सिंध से ही मिल गया था। मोटरवे पर सफ़र करना बहुत बेहतर होता है, अच्छे रोड की वजह से। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। अभी हम लोगों की सुबह जो है वो मोटरवे के ऊपर हुई है। तकरीबन सफ़र के बाद हम मोटरवे से इन लोगों के 80-85 किलोमीटर चले और अब हवा चेक करवा के हम लोग सीधे यहाँ से जो है वो निकल जाएंगे इस्लामाबाद की तरफ। देखें कितनी देर में पहुँचते हैं। टारगेट तो हमारा आज जुम्मे का ही था, बाकी अल्लाह ताला बेहतर करेगा।
हैं और सोते नहीं थे। और यहाँ मज़े से नींदें पूरी हो रही हैं। हम पंजाब में इंटर हो चुके हैं। मेरी कोल्ड ड्रिंक ख़त्म करने के बाद बोलता है कहाँ गई। अज़लान अपनी मौज में। अज़लान इधर आओ, इधर आ जाओ, इधर आओ। बच्चे खुश थे और सफ़र भी मुतमईन चल रहा था, मगर थकावट बढ़ती जा रही थी। बच्चों ने नींद पूरी कर ली थी और अपने बेड पर मौज मस्ती में लगे थे और सफ़र एंजॉय कर रहे थे। Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight, follow those lines, we'll make it. के अचानक नॉन स्टॉप चलने की वजह से हमारे कारवैन का टायर बस्ट हो गया, जो कि मेरे लिए टेंशन भरा लम्हा था। मैंने बड़े टुकड़े रोड से जाके हटाए। सामान निकालकर टायर चेंज करना शुरू किया, मगर जैक जो है वो मुझको तंग कर रहा था और मोटरवे पुलिस पहुंच गई। मदद की कोशिश की, जो कि इनसे नहीं हुई। फिर मैंने दोबारा कार्रवाई शुरू की। और बिलाखिर मैंने खुद ही इसको तब्दील किया अपने ही जैक से, क्योंकि जो मदद के लिए रुके थे वो नाकाम हो चुके थे। फुटेज तो आप देख चुके होंगे कि हमारा टायर जो है वो कारवैन का बुरी तरह फट गया है। अभी हमने इसमें जो है स्पेयर व्हील डाला है, तो इंशाल्लाह देखें स्पेयर व्हील के साथ काम करेंगे। और फ़िलहाल टायर नहीं है हमारे पास, और रास्ते से शायद मुश्किल है कि मोटरवे पे कहीं टायर मिल सके। तो हमारा यही है कि हम यहाँ से आराम से इसी टायर के ऊपर लेके जाएं जो हमने स्पेयर व्हील लगाया है। बाकी दुआ करिएगा आपको कि हम
से पहुंचे। टायर हमारा जो है मेरे ख्याल से वो गर्मी की वजह से फटा था, बहुत ज़्यादा गर्मी थी, लोड भी था इस पे। जब प्रेशर ज़्यादा होता है तो टायर बस्ट हो जाता है, जब उसे बर्दाश्त नहीं होता तो वही हुआ था। तो बस कंट्रोल हो गई थी गाड़ी वगैरह सब कुछ, बाकी सब खैरियत से चला। मगर ये है कि कुछ ऐसा होता भी नहीं क्योंकि टायर का गैप कम होता है, कंटेनर वगैरह पलटता तो नहीं है, मगर ये है कि रिस्की होता है। मगर अल्लाह ताला ने बचाया और हम लोग साइड पर लग गए थे और नॉर्मल तरीके से चेंज किया और माशाल्लाह से अभी हम मुल्तान से थोड़ा सा पहले खड़े हुए हैं। मुल्तान आने वाला है, इसके बाद जो नया सर्विस पॉइंट आएगा वो मुल्तान का है। तो बस दुआ करिएगा अल्लाह ताला खैरियत से हमें इस्लामाबाद तक पहुँचाए। Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong every breath. अजलान कभी दोनों बड़े भाइयों पर भारी पड़ जाता है और भाई भी रिलीफ देते हैं और उसके साथ खेलते हैं। ड्रोन के रिमोट से अजलान का लव पुराना है। कहाँ जा रहे हो? ये दे के जाओ, ये दो अजलान। I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move. अजलान दो। इधर दे दो यार, ला। मगर दिल भर जाने के बाद वापस दे देता है। दे दो यार, लाओ। अजलान थैंक यू। मेरे तीनों बच्चे जूते की रिसर्च में। जब मैं पहुंचा तो थोड़ा सा हेजिटेट हो गए। क्या सही सही बैठो। बाबा ये फोन बहुत ना ये वो है तो ये यार क्या ब्रेक के बाद सफ़र दोबारा जारी किया। दिन ढल गया था और शाम हो गई थी और अब ये इरादा था कि ब्रेक कम और सफ़र ज़्यादा होना चाहिए। फिर अल्लाह ताला की मर्ज़ी से पुलिस ने हमें मोटरवे से उतरने का कहा। खुशामदीद है आप लोगों को टोबा टेक सिंह से। हम लोगों का एक टायर बस्ट हो गया था, वो मैंने आपको दिखाया। उसके बाद फिर हम जो है टोबा टेक सिंह से पहले इंटरचेंज दे के उतर गए नीचे ताकि अपना टायर एक नया ले लें, एक टायर स्पेयर में रहे। तो बस यहाँ से भी जा रहे हैं टायर लगवाने, देखें क्या होता है, अल्लाह ताला खैर करेगा। और
टायर लगवाने के बाद फिर इंशाल्लाह दोबारा मोटरवे पे जाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मोटरवे वालों ने तो बोला है कि आप इस पे नहीं जाएं, मगर हमें जो है मैप वो सिर्फ मोटरवे से ही दिखा रहा है और कहीं और से वो मैप हमें नहीं दिखा रहा। तो ओवरटेक्सिंग के अंदर भी जो है वो इंटरनेट भी थोड़ा सही नहीं चल रहा है। बाकी देखें आगे क्या होता है। हमने उतरने के बाद ही डीजल फिल किया और टायर की तलाश में निकल पड़े। एक टायर मार्केट से ढूंढने के बाद हम फिर जब दूसरी टायर मार्केट में गए तो सेम हमारे ट्रेलर जैसे टायर हमको मिल गए। मुझे दोनों टायर ख़रीदने पड़े, ज़रूरत तो एक की थी। He is feeling hot और जूस भी नहीं आ रहा। ओके। टायर खरीदने के बाद फिर हम वापस इंटरचेंज के करीब पेट्रोल पंप पहुंचे, जहां हमारा फूड ट्रेलर खड़ा था, और दोबारा डीजल डलवाया, क्योंकि किसी ने कहा था काफ़ी आगे तक आपको पेट्रोल पंप नहीं मिलने वाला। आप जाग रहे हैं? बेगम खुद नींद में थी और पूछती है आप जाग रहे हैं, और मैं भी नींद के करीब ही था, क्योंकि मैं काफ़ी देर से ड्राइव कर रहा था। फैसलाबाद आ चुका था और M4 शुरू हो चुका था। बच्चे ख्वाबे खरगोश के मज़े ले रहे थे और मौसम थोड़ा ठंडा हो गया था, और मैं नए सर्विस एरिया का इंतज़ार कर रहा था ताकि थोड़ा सा रेस्ट कर लूँ। आप मेरी शक्ल देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैं कितना थका हुआ था। बस पार्किंग, हमारी गाड़ी लगी है बस पार्किंग में, समझ रहे ना आप? बस पार्किंग में गाड़ी लगना कितनी बड़ी इज्जत का जिसे कहते हैं मुकाम है। ये बैकलाइट मैंने मोटरवे से पहले लगवाई थी, जो कि टेम्परेरी थी। हार्ले डेविडसन इस्लामाबाद के लिए। और अब सुबह होने वाली थी। ये सुबह से पहले का टाइम लैप्स है। आज हमारे 5वें दिन की सुबह थी और मुझे कलर कार के पहाड़ नज़र आना शुरू हो गए थे।
इस रोड की चढ़ाई ज़्यादा लोड के साथ बहुत ही खतरनाक है और हमें बहुत एहतियात से चढ़ना होगा। ट्रक की स्पीड देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। रोड के इर्द गिर्द इतने ही ज़्यादा हसीन नज़ारे हैं। Might grab a bat, I don't know, my wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. कितना पहाड़ है? ये मेरे ख्याल से बस अब खत्म होने वाला है और अब चढ़ाई शुरू होगी। इससे हम आराम से आ सकते हैं, चढ़ते हैं तो बहुत ज़्यादा भारी हो जाता है। कलर कार I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty. कलर कार के बाद रोड की चढ़ाई कम हुई और हमारी स्पीड बढ़ गई। फिर हमने आखिरी रेस्ट एरिया पर ब्रेक लिया और ठंडा पानी भर आगे का सफ़र शुरू किया। इस्लामाबाद का टोल प्लाजा करीब है। इस्लामाबाद में दाखिल होने के बाद तमाम पार्टियों के झंडे नज़र आना शुरू हो गए। शायद सबका लॉन्ग मार्च था। Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over. आखिरकार हम इस्लामाबाद के घर में शिफ्ट हो गए। You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for Welcome to Islamabad. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change.